हाय गाइस, माय नेम इज अशरफ, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू वीडियो। फाइनली मुझे याद आ गया कि मेरा एक यूट्यूब चैनल भी है। सॉरी फॉर द डिले। दरअसल मसला ये है कि अगले महीने से मेरे एग्जाम्स होने वाले हैं, तो पढ़ना भी तो था ना। फिर खैर, मैं कोशिश करूँगा कि हर एक या 2 हफ्ते के बाद एक नई वीडियो डाल दूँ, सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है क्योंकि मेरे ख्याल से आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं एक बजट 60% कीबोर्ड का। तो देर किस बात की है, लेट्स गेट राइट टू द रिव्यू। 60% कीबोर्ड्स का ट्रेंड स्टार्ट हुआ था विद फोर्टनाइट एंड डकी 12 मिनी। डकी एक कंपनी है जिन्होंने अपना एक कीबोर्ड लॉन्च किया था डकी 12 मिनी के नाम से, जो साइज़ में काफ़ी ज़्यादा छोटा था। उस वक्त फोर्टनाइट की काफ़ी ज़्यादा हाइप थी और जितने भी फोर्टनाइट के कंटेंट क्रिएटर्स, स्ट्रीमर्स, यूट्यूबर्स जो भी थे, उन सब ने डकी 12 मिनी पे स्विच कर लिया क्योंकि उस साइज़ में काफ़ी ज़्यादा छोटा था और कंपेटिटिव गेमिंग में उसका काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता था। लेकिन डकी 12 मिनी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव था, तो फिर एंट्री मारी एन प्रो 2 ने। मैं पर्सनली भी यही कीबोर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ और मुझे 3 साल होने वाले हैं एंड आई जस्ट लव दिस कीबोर्ड। एवरीथिंग फ्रॉम बिल्ड क्वालिटी, RGB, स्विचेस, एवरीथिंग इज़ जस्ट परफेक्ट। लेकिन मसला ये है कि इस कीबोर्ड की प्राइस पे अराउंड 20K है और हर इंसान 20K का कीबोर्ड नहीं ले सकता। तो फिर मार्केट में कुछ बजट ऑप्शंस आए लाइक द SK61, RK61 एंड द GK61। ये तीनों कीबोर्ड्स अच्छे ज़रूर हैं, लेकिन इन तीनों की प्राइस अराउंड 12,000 के आसपास है और हमारी कम्युनिटी में लोगों का मैक्सिमम बजट अपने कीबोर्ड के लिए 5,000 या 6,000 होता है। 80% लोगों का बजट इससे ज़्यादा नहीं होता। मौके का फ़ायदा उठाते हुए रेड ड्रैगन ने अपना एक 60% कीबोर्ड लॉन्च किया, नोन एज द ड्रैकॉनिक। शुरू में उसकी प्राइस 7,000 के आसपास थी, लेकिन फिर उसकी प्राइस इंक्रीज होकर 8.5K हो गई। और पहले से बता दूं कि 8.5K में दैट कीबोर्ड इज़ नॉट वर्थ इट। अगर आप लोग मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करते हैं तो आप लोगों को इतना तो आइडिया ज़रूर होगा कि मैं कभी भी रेड ड्रैगन के प्रोडक्ट सजेस्ट नहीं करता। क्यों नहीं करता वो एक लंबी कहानी है, कभी तफसील से बात करेंगे, लेकिन बस नहीं करता। तो इसीलिए आज की वीडियो में ना तो हम SK61 का रिव्यू करेंगे, ना ही रेड ड्रैगन के उस चीप कीबोर्ड का रिव्यू करेंगे, बल्कि हम एक नए ब्रांड का रिव्यू करेंगे नोन एज गैम्बियस। गैम्बियस ब्रांड तो काफ़ी ज़्यादा पुराना है, इट वॉज एस्टैब्लिश्ड इन 2012, लेकिन पाकिस्तान में ये अभी ऑफिशियली लॉन्च हुआ है, ऑल थैंक्स टू टेक्सनवेयर। आज की वीडियो में वी आर गोइंग टू अनबॉक्सिंग द हर्मीस E3 बाय गैम्बियस। काफ़ी लंबा इंट्रो हो गया है, लेट्स गेट राइट टू द अनबॉक्सिंग। सबसे पहले हम बात करते हैं बॉक्स के बारे में। बॉक्स का पहला इंप्रेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। फ्रंट पे आपको कीबोर्ड की एक पिक्चर नज़र आ रही है, साथ में गैम्बियस की ब्रांडिंग की गई है। ऊपर की साइड पे आपको अंदर इंक्लूडेड एक्सेसरीज नज़र आ रही हैं और साथ में कुछ स्पेक्स लिखे हुए हैं। साइड पे जो 4 स्पेक्स लिखे हुए हैं, इनके बारे में एक मज़े की बात बताता हूँ। इनमें से 3 तो बॉक्स पे प्रिंटेड हैं, लेकिन जो चौथा है वो एक स्टिकर लगा हुआ है। खैर, आई थिंक ये सिर्फ मेरे बॉक्स के साथ इशू है, बिकॉज माई बॉक्स इज़ वन ऑफ द अर्लीस्ट यूनिट्स। आपके पास जो बॉक्स आएगा उसके ऊपर ये भी प्रिंटेड ही होगा। बॉक्स की चारों साइडों पे गैम्बियस की ब्रांडिंग की गई है और पीछे ही साइड पर कुछ डिटेल्स लिखी हुई हैं जिनको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आगे हम इन सबको डिस्कस करेंगे। सो लेट्स ओपन दिस अप। डब्बे को खोलते ही सबसे पहली चीज़ जिस पे आपकी नज़र पड़ेगी वो है ये छोटा सा एक्सेसरी बॉक्स। इसके अंदर आपको मिलेगा एक की कैप पुलर और साथ में एक डिटैचेबल USB-C केबल। इसके साथ साथ आपको मिलेगा आपका कीबोर्ड, जो एक अच्छे से प्रोटेक्टिव फॉर्म के अंदर कवर्ड है ताकि शिपिंग के दौरान डैमेज ना हो। कवर से इसको बाहर निकालते ही द फर्स्ट लुक इज़ अमेजिंग। डब्बे को साइड पर कर लेते हैं और बात करते हैं कीबोर्ड के बारे में। लुक्स वाइज इट्स क्वाइट सिमिलर टू एनी अदर 60% कीबोर्ड। स्पेस बार के ऊपर आपको गैम्बियस की ब्रांडिंग नजर आ रही है, विच लुक्स प्रीटी सिक। दिस कीबोर्ड कम्स इन बोथ ब्लैक एंड वाइट और इसके अंदर जो स्विचेस यूज़ किए गए हैं दे कम इन ब्राउन, रेड, ब्लू एंड ब्लैक। सैडली पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सिर्फ ब्लू आ रहे हैं, लेकिन लेट्स सी इफ़ दिस वीडियो गेट्स 300 लाइक्स। मैं कोशिश करूंगा कि किसी तरह सप्लायर से बात करके उनको कहूं कि यार ब्राउन स्विचेस भी मंगवा लो, क्योंकि पर्सनली आई थिंक दैट ब्राउन स्विचेस आर द बेस्ट। द टैक्टाइल फीडबैक इज़ अमेजिंग। इसके अंदर जो स्विचेस यूज़ किए गए हैं, गैम्बियस ने उनको कहा है अपने गैम्बियस सर्टिफाइड स्विचेस, जबकि आई थिंक दे आर जस्ट ओटेमो स्विचेस विच हैव अ ड्यूरेबिलिटी ऑफ 50 मिलियन क्लिक्स। अब ये गेट्रॉन जितने अच्छे तो नहीं हैं, लेकिन दे आर स्टिल प्रीटी गुड। की कैप्स इस कीबोर्ड में जो यूज़ किए गए हैं दे आर डबल शॉट ABS की कैप्स। बॉडी की बात करें तो इट्स क्वाइट सॉलिड, एज सच कोई वॉबल नहीं है। वेट इसका 550 ग्राम्स है, विच इज़ 100 ग्राम्स लेस दैन माई एन प्रो। टॉप लेफ्ट साइड पे आपको एक USB-C पोर्ट नज़र आता है और बैक साइड पे रबर फीट, ताकि कीबोर्ड स्लिप ना हो। इसका जो इंक्लाइन है इट्स एग्जैक्टली सिमिलर टू माई एन प्रो। दिस कीबोर्ड हैज़ 19 डिफरेंट लाइटिंग इफेक्ट्स, जिनको चेंज करना इज़ वेरी ईजी। आपने सिर्फ फंक्शन 2 का बटन होल्ड करके F9 दबाना होता है एंड यू कैन साइकिल थ्रू ऑल द डिफरेंट लाइटिंग इफेक्ट्स। अगर आप F10 दबाएंगे तो यू कैन टर्न ऑन एंड टर्न ऑफ द लाइटिंग। F11 से आप ब्राइटनेस को कम कर सकते हैं एंड सिमिलरली F12 से आप ब्राइटनेस को ज़्यादा कर सकते हैं। मज़े की बात तो ये है कि इस कीबोर्ड की लाइटिंग मेरे एन प्रो से कई ज़्यादा अच्छी है। लुक्स वाइज तो ये कीबोर्ड काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। लेट्स डू अ साउंड टेस्ट।
अगर आप इस कीबोर्ड को मेरी N Pro के साथ कंपेयर करना चाहते हैं तो यहाँ टॉप राइट पे मेरी N Pro वाली वीडियो का लिंक आ रहा होगा, आप उस पर क्लिक करके वो वाली वीडियो देख सकते हैं और फिर इन दोनों कीबोर्ड को आपस में कंपेयर कर सकते हैं। यहाँ तक सिर्फ मैंने इस कीबोर्ड की तारीफें की हैं और इसके प्रोज बताए हैं, तो लोग कहेंगे कि यार बड़ा बायस रिव्यू बनाया है, तो चलो इस कीबोर्ड के कुछ कॉन्स भी बता देता हूँ। नंबर 1, इसके ये कीबोर्ड वायरलेस नहीं है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कोई भी इंसान इसको वायरलेस यूज़ करके गेमिंग करेगा, क्योंकि अगर आप एक 6000 का बजट कीबोर्ड लेकर उसको वायरलेस यूज़ करना चाहते हैं तो मेरा नहीं ख्याल कि आपको पाकिस्तान में रहना चाहिए, आप प्लीज़ जाकर दुबई में रह लें। एंड नंबर 2 इसका फ़ॉन्ट काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, मुझे पर्सनली छोटा और डिसेंट फ़ॉन्ट पसंद है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल ज़्यादा लोगों को फ़ॉन्ट से फ़र्क पड़ेगा। बस इस कीबोर्ड के अंदर मुझे यही 2 कॉन नज़र आए थे, एज सच इसके अंदर और कोई कॉन नहीं है, लेकिन हाँ अगर आप इसको एक N Pro से कंपेयर करेंगे तो वो थोड़ी सी नाइंसाफ़ी हो जाएगी। लेकिन अगर आप इसको रेड ड्रैगन के ड्रैकोनिक से कंपेयर करेंगे तो आई वुड से दिस इज़ अ मच बेटर चॉइस। फाइनली आई वुड लाइक टू से कि अगर आप एक बजट गेमर हैं और आप एक बजट 60% कीबोर्ड ढूंढ रहे हैं और आप 20,000 रुपये नहीं कर सकते, आपका बजट 10,000 से कम है, तो डू चेक आउट द Hermes E3 बाय Gambius। दिस कीबोर्ड इज़ अ स्टील। इस ब्रांड को पाकिस्तान में टेक्सनवेयर ने इंट्रोड्यूस करवाया, हु आर ऑल्सो द स्पॉन्सर्स ऑफ टुडेज वीडियो। इससे पहले वो एरोकूल और ज़िगमाटेक जैसे ब्रांड्स को भी इंट्रोड्यूस करवा चुके हैं, तो आई थिंक Gambius हैज़ अ लॉन्ग वे टू गो इन द पाकिस्तानी मार्केट। अगर आप में से कोई बंदा इस कीबोर्ड को खरीदने में इंटरेस्टेड हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेक्सनवेयर की वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से जाकर इसको परचेज कर सकते हैं। और अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज़ करेंगे विच इज़ taha_ashraf64, तो Gambius के जितने भी प्रोडक्ट्स उनकी वेबसाइट पे लिस्टेड हैं आपको उन सब पे कुछ ना कुछ डिस्काउंट ज़रूर मिलेगा। या फिर आप उनके फेसबुक पेज पे मैसेज करके वहाँ से भी परचेज कर सकते हैं, दोनों लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में होंगे। वीडियो एंड करने से पहले मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो @taha_ashraf_official। और हाँ, मेरी आने वाली 2 वीडियोस की हिंट पीछे बैकग्राउंड में है, आप में से जो भी सबसे पहले कमेंट करेगा कि मेरी अगली 2 वीडियोस कौन सी होने वाली है, दैट गाय विल गेट अ शाउट आउट इन द नेक्स्ट वीडियो। और हाँ, शाउट आउट टू दिस गाय फॉर बीइंग फर्स्ट ऑन द लास्ट वीडियो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, अच्छी ना लगी हो तो मोबाइल को उल्टा करके फिर डिसलाइक कर देना। विश मी लक फॉर द एग्जाम्स एंड आई विल सी यू गाइस विद अ ब्रांड न्यू वीडियो। टिल देन टेक केयर, हैव फन, स्टे सेफ, पीस आउट।